अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब लोग। मैं ठीक हूँ इंशाल्लाह, आप भी अच्छे होंगे। तो आज आपके लिए बहुत एक छोटा सा वीडियो लेकर आई हूँ, ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जिनको डैंड्रफ की प्रॉब्लम होती है। तो चलिए शुरू करते हैं झटपट से। मैंने यहाँ पर ये लिया है अपना जो ऑयल मैंने होममेड बनाया हुआ है कलोंजी और मेथी का, आप मेरे चैनल पर जाकर उसको वीडियो को देख सकते हैं। वैसे आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं, सरसों का, कैस्टर ऑयल या फिर आप कोकोनट ऑयल, इन तीनों में से जो भी आप चाहे ले सकते हैं। अब इसमें हमें क्या ऐड करना है जो कि हमारे डैंड्रफ के लिए बहुत ज़्यादा, डैंड्रफ को हटाने के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, वो है नींबू। हाफ नींबू मैंने इसमें स्क्वीज़ कर लिया, पूरा जूस हमें इसमें अच्छे से निकालना है। फ्रेंड्स, इसके अंदर होता है विटामिन सी और बी जो कि काफ़ी मात्रा में होता है। ये हमारे बालों से लेकर और हमारी स्किन तक को खूबसूरती बढ़ाने में सबसे ज़्यादा कारगर है। इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और विटामिन सी तो इसमें भर भर के होता ही है, जैसे कि आप सब जानते हैं। और फ्रेंड, नींबू का रस बालों के लिए औषधि की तरह है जो कई सालों से इस्तेमाल में लाया जा रहा है और इससे बालों की कई समस्याएं जैसे बालों का झड़ना, डैंड्रफ आदि से छुटकारा मिल जाता है। इसे पूरे वर्ल्ड में इस्तेमाल किया जाता है और कई औरतें तो इसे असरदार प्रमाण भी दे चुकी हैं। नींबू का रस आपके बालों की तमाम प्रॉब्लम्स को दूर करता है और आपके बालों की खूबसूरती को बढ़ाता है। हम आपको ये तरीका बता रहे हैं, आप इसको इस्तेमाल करें तो आपको ज़रूर इससे फ़ायदा मिलेगा और मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके। और ख़ास तौर से गर्मी आ रही है तो गर्मी में तो आप जानते हैं चिपचिपे बाल हो जाते हैं, पसीना आता है, स्मेल भी हो जाती है कभी कभी बालों में और डैंड्रफ की भी प्रॉब्लम होती है। तो आप ये वाला ऐसे नींबू को मिलाकर अपने ऑयल, किसी भी ऑयल में जो आप यूज़ करते हैं उस पर मिलाकर अपने बालों में इसकी मसाज करें और 1 घंटा इसको रखें, 1 से 2 घंटा। उसके बाद आप अपने शैम्पू कर लें और सिंपल वाटर से अपने हेयर वॉश कर लें, बस आपको इसके सारे फ़ायदे मिल जाएंगे। तो आई होप कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो। अगर आया तो ज़रूर लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करना और बने रहना। अपने और अपने घर वालों का ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।